ऐसा क्या है डेनट्री जंगल में जहां सब लोग जाने से भी डरते हैं? डेनट्री जंगल ऑस्ट्रेलिया में स्थित दुनिया का सबसे प्राचीन जंगल है, जिसकी आयु लगभग 180 मिलियन वर्ष मानी जाती है। यह 1200 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला है। ये जंगल इतना बड़ा है कि इसमें जर्मनी जैसे 10 देश समा सकते हैं। ये जंगल दिखने में जितना खूबसूरत उतना ही खतरनाक है। ये जंगल जैव विविधता से भरपूर है। इस जंगल में दुर्लभ पौधों की प्रजातियां पाई जाती हैं। इस जंगल में अजीबो-गरीब सांपों की प्रजातियां पाई जाती हैं। इस जंगल में बहुत सारे रहस्य छुपे हुए हैं। इस जंगल में ऐसी ऐसी बातें छुपी हुई है जिसको सुनकर आप चौंक जाएंगे। और ऐसे ही फैक्ट्स वीडियो के लिए हमें सब्सक्राइब करें।